हाय गाइस, आज है मेरा होम मेकओवर जर्नी का डे 3 और आज हूँ मैं अपने किचन में। मुझे मेरी किचन की ये प्लेन वॉल्स बिल्कुल पसंद नहीं है, तो यही सोचते हुए मैंने मीशो से ऑर्डर किए कुछ बजट फ्रेंडली वॉलपेपर्स। इनको मैंने कुछ इस टाइप से कट कर लिया है। प्लेटफॉर्म से सारा सामान हटाने के बाद एक साइड से वॉलपेपर लगाना शुरू किया। देखते ही देखते पूरी वॉल कवर हो गई और वॉलपेपर लगाने के बाद वॉल कुछ ऐसी लग रही थी। वैसे तो किचन में अभी बहुत कुछ करना बाकी है, तो आप लोग मुझे अच्छे अच्छे आइडियाज़ देना। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए कॉर्नर के मेकओवर के साथ।